या मैंने गिले की बेल लिया, गुले की, इसमें मैं कुटूंगी मैंने। और मेरी पोती को हो रही है खांसी मलगमाई, ठीक से। और वो चढ़ा लिया मैंने पानी, 1 गिलास पानी, ठीक। और इसमें घेरूंगी मैं अजवान, या होगी अजवान, ठीक से। या घेर दिया अजवान, घेरूंगी मैं काला नमक की यो रहा काला नमक, यो घेर दिया काला नमक, ये यो घेरा काला नमक। देखो इतना, तो थोड़ा था पानी इसमारी योगी। घेरूंगी इसमें लौंग इलायची, यह होगी इलायची, नन में घेर दी। और ये होगी 3-4-5 लौंग कम से है, 2-3 लौंग, 2 लौंग। ये होगी लौंग। और भी कोई बनाने लग जाए ना फिर बढ़िया बहुत। अगर आपको किलो की बेल चाहिए तो आप कहीं से अपने खेत वगैरह से ले सकते हो। ये हमने अपने पेड़ पे वो रखी है। इसमें घेरूंगी थोड़ी कच्ची हल्दी, घेरूंगी बाणी कच्ची हल्दी दे बेटे, फ्रिज में नया पागी मैं थोड़ी छीलूंगी कच्ची हल्दी में। या कच्ची हल्दी है, देख तो या है कच्ची हल्दी। थोड़ा बनाना था ना, तो थोड़ी घेरूंगी, कति मड़ी सी या किसका या कच्ची हल्दी। एक उबालूंगी इसमें मैं। आ गया अब देखो ये मेरी इतनी प्यारी माची है जो कि मेरे लिए गिलोय का पानी बना रही है, क्योंकि मेरे खांसी हो रही है, मेरी पोती को हो रही है खांसी। वो भी तड़के वाली खांसी हो रखी है मुझे। अभी मैं कति 1 गिलास पानी था, 1 कप पानी बनाऊंगी इसमें, जितनी देर भी हो सके। अगर ज्यादा बनाना हो, आटा घेरे, आधा चम्मच काला नमक, आधी चम्मच जमाण, और 2-3 लौंग, और 3-4 इलायची कूट कर, और अच्छी ले गुले की बेल बड़ी आसानी। अगर 2-3 गिलास बनाना हो तो इतनी ले, इतनी इन्हें कूट कर और कति बढ़िया कूट ले, और इन्हें धोवे जीवी में घेर कर उबाले, छील लेके ना, जो कि कुछ कीड़ा कट्टा ना लाग रहे हो के कीड़े मकोड़ा। बहुत बढ़िया पानी बनेगा, एक ही खांसी मलगम बुखार में। और इसमें एक गिरे पपीते का पत्ता, उससे और जल्दी ठीक हो।